الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين تمام قسم کی تعریفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے جو پوری کائنات کا نظام چلانے والا ہے, پوری کائنات کو رزق فراہم کرنے والا ہے, پوری کائنات کی حاجت کو رفع کرنے والا ہے, پوری کائنات کو نعمتوں سے نوازنے والا ہے, اور وہی ہے جو جس کی کوئی نہیں سنتا وہ اس کی سنتا ہے, جسے کی کیفیت کوئی محسوس نہیں کرتا اللہ رب العالمین کی ہی ذات ہے جو محسوس کرتا ہے. اللہ رب العالمین کی مختصر سی تعریف کے بعد اللہ رب العالمین کے برگزیدہ نیک اور صالح نبیوں پر بھی درود و سلام ہو جو ہمیں تعلیمات اسلامیہ سے آگاہ کرتے رہے اور تعلیمات اسلامیہ کی تعلیم سے ہمیں بہرہ فرمایا, خصوصاً اس کے آخری پیغمبر تاجدار مدینہ شہنشاہ بطحا رسول ثقلین امام الانبیاء امام کونین جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں تعلیمات اسلامیہ سے آگاہ فرمایا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمارے لیے آئیڈیل نمونہ, رہبری کے لیے, قائدی کے لیے اور ایک ضابطۂ حیات کے لیے بہت بہترین شخصیت ہے. لہٰذا ہم یہ چاہیں کہ دنیا کے اندر ہمیں کامرانی ملے, دنیا کے بعد پھر اللہ رب العالمین کے پاس ہمارا جب انٹری ہو تو ہماری
अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास भी हमारा मुकाम और अहमियत को उजागर किया जाए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, अगर दुनिया के अंदर कामयाबी चाहते हो तो सुनो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के नेक बंदों के अंदर बेहतर शख्स वो होता है जो सबसे बड़ा अखलाक का हामिल हो। जिसके अखलाक सबसे बेहतर होंगे वो शख्स जो है सबसे बेहतर आदमी कहलाएगा। और मज़ीद अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर इक्तफा ना किया, मज़ीद फरमाते हुए आपने कहा कि तुम में सबसे बेहतर शख्स वो है जो अखलाक का हामिल हो, और उनमें से सबसे बेहतर शख्स जो है बेहतर वो है जो अपनी बीवियों के साथ बेहतर हो। जो आदमी अपनी बीवी के साथ बेहतर नहीं है तो वो अखलाक के अंदर बेहतर नहीं हो सकता, और जो आदमी अपनी बीवियों के साथ बेहतर है वो दुनिया के हर शख्स के सामने बेहतर हो सकता है। जाहिर सी बात है, आपके जिस्म के अंदर या आपके अंदर बहुत से अयूब और नकूस होते हैं सिवाय बीवी के, इसके किसी को नहीं मालूम होता है। लिहाजा जब बीवी आपको आपके नकूस को अयूब को देखती है तो पर्दापोशी करती है, तो लिहाजा अगर बीवी ये कहे कि मेरा शौहर जो है हज़ारों में एक है, तो यकीनन आप जो है बेहतर शौहर या बेहतर शौहर बनने की लायक या ये कहो कि बेहतर शख्स बनने की तरफ गामजन हो रहे हैं। लेकिन आपकी बीवी की ज़बान से जब आपके मुतालिक तारीफ ना निकले या आपकी बीवी ये नहीं कहे कि मेरा बेहतर शख्स शौहर है ही नहीं, तो जाहिर सी बात है आपके अखलाक, दुनिया तो तस्लीम करे कि आप बेहतर शख्स हैं, आपके अखलाक अच्छे हैं, आपका बोलचाल अच्छा है, आपका रहन सहन अच्छा है, लेकिन जब आपकी बीवी जो आपके उयूब और नकूस देखने के बावजूद जब ये कहे कि नहीं ये शख्स बेहतर नहीं है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप अल्लाह की नज़र में भी बेहतर शख्स नहीं हो सकते। हज़रात गिरामी, इससे कबल खुतबा मसनूना के बाद आपने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मर्दों पर औरतों के हकूक को नाफिज़ किया है उनमें से एक जुमे को आप समाप्त कर चुके हैं। आइए अब इस तरफ देखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मियाँ बीवी को एक साथ रहने, जिसको इस दिवाजे ज़िंदगी के उसूल के मुताबिक, यानी कि कोई खामी अगर बीवी के अंदर है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन बीवी को डांटा और कहा कि आप अपने शोहर के साथ में ऐसा रहें। और बिल फर्ज महाल अगर शोहर के अंदर कोई खामी है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शोहर को, उस शख्स को भी डांट कर बताया कि देखो तुम्हें अपनी बीवियों के हकूक को अदा करना चाहिए। तो ये जो लाजिम मलजूम है, अगर आप अपनी बीवी के साथ बेहतर हैं तो यकीनन जो है आप दुनिया के साथ भी बेहतर हैं, अगर आप अपनी बीवी के साथ बेहतर नहीं हैं तो यकीनन आप दुनिया के साथ भी बेहतर शख्स नहीं हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसा करहा, ऐ ईमान वालो तुम लोग ज़बरदस्ती बीवियों के माल पर कब्जा न कर लेना। आज जरा देखिए मेरे भाई, तसव्वुर कीजिए जब शादियाँ होती हैं तो किस तरीके से शरीफ बनकर और शराफत का जोड़ा ओढ़ के, टोला ओढ़ कर ये लोग जो हैं लड़की वालों को लूटते हैं और कहते हैं मुझे ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुमसे ये कहा है कि तुम ख़वातीन के माल पर कब्ज़ा न करके बैठो, बल्कि अंदर अपने अंदर इतनी क़ुव्वत पैदा करो कि आप जो निकाह कर रहे हैं, आप जो शादी कर रहे हैं, कि उसके ज़रिए से आपकी बीवी की में ज़रिए माश हो और उसको सारे तमाम का अखराजात का खर्चा उठाया जाए। लेकिन क्या है, आप उसके बाप के सिर पर बैठकर, उसके भाई के सिर पर बैठकर हमेशा ये कोशिश करते हैं। अक्सरियत मुसलमानों की ऐसी है, 99% ऐसे लोग हैं जो हमेशा ये, इनके दिलों में ये ख्वाहिश रहती है कि शादी हो और बेशुमार जहेज से इनको आरास्ता कर दिया जाए और ये सारी ज़िंदगी क्या ऐशो इशरत गुजारते रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या फरमाता, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसा करहा, ऐ ईमान वालो तुम लोग ज़बरदस्ती औरतों के माल को अपने विरसे में ना मिला लेना, औरतों को अपने विरसे के अंदर शामिल न कर देना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें इंसान बनाया और इंसान बनाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने सलीम से भी नमाजा, आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अक्ल फहम भी अता फरमाई, लिहाजा तुम्हारा काम तो ये होना चाहिए था कि औरतों के मालो मता पर कब्जा न करो, और तुम्हारा काम तो ये होना चाहिए था कि औरतों के विरसे पर कब्जा न करो, तुम्हारा काम तो ये होना था कि अपने विरसे के अंदर औरतों को शामिल करो, लेकिन तुम इतने जलील और इतने जालिम बन गए हो कि औरतों के मालों पर कब्जा करने के लिए हमेशा तैयार रहते हो। मेरे भाई ये तसव्वुर
और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर है। और आप यह हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा बयान फरमाती हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर है कि एक शख्स एक औरत नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं और क्या कहती है। राबी हदीस हज़रत आयशा बयान करती हैं मुसनद अहमद किताबुल इक्तिसाद हदीस नंबर 1925। राबिया हज़रत आयशा कहती हैं कि एक खातून नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आती हैं। दखलत अलैया खुवैला व कानत इंदा उस्मान फरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता देता हैयतिया فقال لي ما أبد هيئتها فقلت امراة لا زوج لها يصوم النهار ويقوم الليل فهي كمن لا زوج لها فتركت نفسها وضاعتها। ये मुसनद अहमद की रिवायत है जो मैंने आपके सामने पेश करी है। पहले इसका तर्जुमा देख लेते हैं फिर बात को आगे पुल करते हैं। लंबी बहुत लंबी हदीस है, मैंने आपके सामने आधी पढ़ी है फिर इसके बाद मैं आधी पढ़ता हूँ आपके सामने। राबिया हजरत आयशा कहती है कि दखलत अलैया खुवैला, हजरत खुवैला बिनते हकीम जो है एक मर्तबा मेरे पास आई, मेरे घर पर मुझसे मुलाकात करने के लिए आई। राबिया है हजरत आयशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी, कहती हैं दखलत अलैया खुवैला व कानत इंदा उस्मान, और ये खातून जो मेरे घर पर मुझसे मुलाकात के लिए या मुझसे मिलने के लिए मेरे हालचाल लेने के लिए मेरे घर पर आई थी वकानत इंदा उस्मान, ये हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन की बीवी थी। एक उस्मान बिन अफ़ान है, ये उस्मान बिन मज़ऊन है, ये उनकी बीवी थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास यानी उस वक़्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मेरे घर पर मौजूद थे। फरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ादत हैयतिया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खुवैला बिनते हकीम की हालत ज़ार को देखा कि आपकी शक्ल सूरत बिल्कुल बदली हुई है और आप तो बिल्कुल खस्ता हाल नज़र आ रही हैं, लिहाजा आपके अंदर जो एक खातून जो है बनाव सिंगार के अंदर या ऐसा कहो कि बड़े ही हशाश बशात अंदाज में रहती है वो सारे औसाब जो हैं हज़रत खुवैला बिनते हकीम के अंदर नज़र नहीं आ रहे थे। राबिया हज़रत आयशा कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खुवैला बिनते हकीम की हालत इज़हार को देखा फ़क़ाल अली, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे कहने लगे ऐ आयशा मैं ये देख रहा हूँ ये खातून जो तेरे पास मुलाकात के लिए आई है इसकी हालत इज़हार पर क्या बात हो गई है, इसने अपनी हालत को चेंज क्यों कर दिया है, इसने अपने आप को बदल क्यों दिया है। हज़रत आयशा कहती है फ़क़ुल्तु ऐ अल्लाह के रसूल ये वो खातून है ला ज़ौज लहा जिसका कोई शोहर नहीं है, यानी ये खातून शादी शुदा होने के बावजूद भी। फ़क़ुल्तु मैंने कहा अल्लाह के रसूल ये ऐसी औरत है जिसका शोहर है ही नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे कहते हैं कि फ़क़ाल अली मा अबद हैअता, ऐ आयशा मुझे बताइए इसकी हालत ज़ार के बारे में, ये अपने आप को हशाश बशाद नज़र क्यों नहीं आ रही है, खुशहाल नज़र क्यों नहीं आ रही है। तो फ़क़ुल तो मैंने अल्लाह के रसूल से कहा ला ज़ौजा लहा, अल्लाह के रसूल ये ऐसी खातून है ऐसी औरत है जिसका कोई शोहर नहीं है, यसूमुन नहार यकूमुल लैल, और ये इसका शोहर वो है जो दिन में तो रोज़े रखता है और रात में तो ये नमाज़ें पढ़ता है, दिन में तो रोज़े रखता है और रात में नमाज़ें पढ़ता है, रात में नमाज़ें पढ़ता है। फमन कहिया ला ज़ौजा लहा, तो ये ऐसी औरत हो गई है कि इसका शौहर है ही नहीं है। मेरे भाइयों तसव्वुर कीजिए कि आज क्या है, अपने घरों से निकल कर जाते हो और कहते हो यहाँ पर जा रहे हैं दीन के नाम पे जा रहे हैं, अपनी बीबी को अपने बच्चों को अपने अहलो अयाल को छोड़कर कहाँ कहाँ जाते हो। तसव्वुर करिएगा मेरे भाइयों, बाद में तुम ये फतवा लगा दोगे कि मौलवी साहब ने ऐसी बात कही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते हैं कि ये खातून जो इसका शौहर जो है ये शौहर वाली होने के बावजूद भी ऐसी हो गई, जो इसका शौहर जो था रात में नमाजें पढ़ता था और दिन के अंदर रोजे रखता था। फमन हिया फहिया कमन ला ज़ौलहा, तो ये ऐसी हो गई जिसका शौहर है ही नहीं है। फतरकत नफ्सहा व अवातहा, तो इसने अपने बनाव सिंगार को अपनी ज़ेबो ज़ीनत को अपनी आराइश को अपनी ज़ेबो ज़ीनत को सबने इसको इसने उतार कर रख दिया और इस खातून को जैसा होना चाहिए था वो वैसा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने या अपने शौहर की मौजूदगी के अंदर भी ऐसा नहीं होती थी।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि ये मामला ऐसा है कि इसका शौहर जो है दिन में तो रोज़े रख रहा है और रात के अंदर नमाजें पढ़ रहा है, यानी बिल्कुल बीवी से मुनक़ता हो गया है, बीवी से बिल्कुल मतलब ही नहीं है, बीवी के हकूक़ की क्या अदायगी होनी चाहिए, बीवी के हकूक़ उस पर क्या आयद होते हैं, सबसे बिल्कुल परे हो गया है। जैसे आजकल नहीं, किसी बीवी की अगर नौकरी लग जाए तो शौहर क्या है घर के अंदर डर लगा उसकी कमाई खाता रहता है, या बीवी के रिश्तेदार अगर बड़े अच्छे बेहतर हैं तो ये हमेशा ये कोशिश ये करता है घर के अंदर बैठा रहूं और सारा माल मालूम मता सारा जरो खजाना जो है इसके ससुराल से इसका आता रहे और हमेशा ये बैठकर खाता रहे। इसी तरीके से ऐसा ये शख्स जो अपने आप को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानने वाला कहता था, हज़रत आयशा कहती हैं कि ये शख्स जो है रात में नमाजें पढ़ रहा है और दिन में रोज़े रख रहा है और अपनी बीवी से बिल्कुल मुनक़ता हो गया है। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मामला देखा, राबिया हज़रत आयशा बयान करती हैं मुसनद अहमद किताबुल इख्तिसाद हदीस नंबर 8925, फरमाया फबाअथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला उस्मान फजाअहु फक़ाल या उस्मान अरग़बतन अन सुन्नती फक़ाल ला वल्लाहि वलाकिन सुन्नतक तुलब क़ाल फइन्नी असूमु वअफ़्तिर قال فاني اصوم وافطر واصوم وافطر وانكح النساء فاتق الله يا عثمان فان لاهلك عليك حقا وان لضيفك عليك حقا وان لنفسك عليك حقا فصم وافطر وصلي ونم। رابعه हज़रत आयशा कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस खातून की यह हालत इज़हार को देखा तो बाअथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला उस्मान, एक शख्स को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन के पास भेजा कि जाओ ये वो शख्स है जो दिन में तो रोज़े रख रहा है और रात में तो नमाजें पढ़ रहा है लेकिन अपने बीवी के हक़ूक़ को अदा नहीं कर रहा है। फबाअथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला उस्मान, अल्लाह के नबी ने एक शख्स को बुलाने वाले को भेजा हज़रत उस्मान के पास। फजाअहू फक़ाल या उस्मान, तो हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन अल्लाह के नबी सल्लम के पास आते हैं और अल्लाह के नबी कहने लगे अरग़बतन अन सुन्नती, ऐ उस्मान ये बता क्या तू मेरी सुन्नत से एराज़ करने लगा है, ऐ उस्मान ये बता क्या मेरी सुन्नत से दूर होने लगा है, ऐ उस्मान ये बता मैं तो अपनी बीवियों के हकूक़ को अदा करता हूँ लेकिन तू ये मुझे बता कि अपनी बीवी के हकूक़ को तो अदा नहीं कर रहा है, मैं तो अपनी बीवियों के साथ भी रहता हूँ, मुझे ये बता कि तू अपनी बीवी के साथ रहकर भी दूर रहता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन से कहते हैं अरग़बतन अन सुन्नती, ऐ मुझे बता क्या तू मेरी सुन्नत से मेरे तरीक़े से और मेरे मिनहाज से मेरे मनहज से मेरे मसलक से दूर हो रहा है, मुझे बता तो सही। राबिया हज़रत आयशा कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन से जब ये सवाल किया अरग़बतन अन सुन्नती फ़क़ाल ला वल्लाहि या रसूलुल्लाह, तो हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन कहने लगे अल्लाह की कसम ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, वलाकिन सुन्नत का तुलब, हाँ अल्लाह के रसूल मेरी तो ख्वाहिश ये है कि मज़ीद में आपकी सुन्नत को का तलबगार हो जाऊँ, मेरी ख्वाहिश तो ये है कि मज़ीद में आपकी सुन्नत पर चलने वाला हो जाऊँ, मैं तो ये चाहता हूँ कि हमेशा आपकी सुन्नत पर चलता रहो, लिहाजा मैं आपको ये देखता हूँ कि नमाजें पढ़ते हैं लिहाजा मैं भी रात में नमाजों की अदायगी करने लगा हूँ, मैं ये देखता हूँ कि आप जो हैं रोज़े भी रखते हैं तो लिहाजा मैं भी रोज़े रखने लगा हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन की ये बात को सुना तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे फत्तकिल्लाह या उस्मान, ऐ उस्मान सुनो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरो, तुम ऐसी बात कह रहे हो वलाकिन सुन्नत का तुलब, قال فإني أصوم وأفطر, सुनो मैं रोज़े भी रखता हूँ और इफ्तार भी कर लेता हूँ, मैं रोज़े भी रखता हूँ और इफ्तार भी कर लेता हूँ, वह असूमो और मैं रात में सो भी जाता हूँ नमाजें भी पढ़ लेता हूँ, वह अनकहनसा और आसमान सुनो मैं बीवियों से मुजामियत भी करता हूँ मुबाशरत भी करता हूँ उनसे निकाह भी कर लेता हूँ उनके साथ भी मैं ही रहता हूँ, सुनो फत्तकिल्लाह या उस्मान, ऐ उस्मान अल्लाह से डरते रहो, मैं सारे हकूक की अदाई करने के साथ साथ सारे कामों को अंजाम देता हूँ, फत्तकिल्लाह या उस्मान, ऐ उस्मान तुम अल्लाह से डरो, तुम अपनी बीवी के हकूक़ की अदायगी नहीं कर रहे हो, तुम अपने बीवी के हकूक़ की जो अदायगी होनी चाहिए उसको अदा नहीं कर रहे हो बल्कि मुझे हकूक को पामाल करते चले जा रहे हो, तो सुनो फ इन्नली
अहलिका अलैका हक्का, ऐ उस्मान सुन, तेरे ऊपर तेरी बीवी के, तेरे बच्चों के, तेरी औलाद के, तेरे वालिदैन के सब के हकायद होते हैं। आजकल क्या समझता है, शादी हो गई बिल्कुल आजाद हो गया, अब ना बीबी से मतलब है, ना ही वालिदैन से मतलब है, और ना ही रिश्तेदारों से मतलब है, बिल्कुल पता नहीं कौन सी दुनिया के अंदर चला जाता है, और सबसे इसकी लड़ाइयां और झगड़े सब कुछ होने लगते हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी वसलम की मेरे भाइयों जबान मुबारक को देखिए आप क्या कह रहे हैं, फइन्ना लि नफ्सी फइन्ना लि अहली का अलैका हक्का, तेरे ऊपर तेरी बीवी के भी हक है। मेरे भाइयों आप तसव्वुर कीजिए कि जो लोग अपने घरों से 10-10 दिन के लिए, 20-20 दिन के लिए, 40-40 दिन के लिए, या एक एक साल भी चले जाते हैं, बताओ तुम्हारी बीवियों के हकूक की अदायगी कौन करने वाला है, तुम्हारी औलाद के हकूक की अदायगी कौन करने वाला है। यहां तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूर रहने से मना फरमा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि तेरे ऊपर तेरी बीवी के, तेरे बच्चे, तेरे खुसूसन तेरी बीवी के हक है। राबिया हजरत आयशा मजीद कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फइन्ना ली अहलिका अलैका हक्का, ऐ इस्मान सुन, तेरे ऊपर तेरी बीवी के भी हक हैं, वह इन्ना लि ज़ौइफिका अलैका हक्का, और तेरे ऊपर तेरे मेहमानों के, तेरे रिश्तेदारों के भी हक हैं, वह इन्ना लि नफ्सिका अलैका हक्का, और सुन तेरे ऊपर तेरे नफ्स के भी हक हैं। ऐसा ना हो कि तू अपने आप को ये कहे कि नबी के मानने वाला हो, नबी की पैरवी करने वाला हो, नबी की इताअत करने वाला हो, लेकिन तू जंगल में निकल जाए और अल्लाहु अल्लाहु के नारे जपता रहे और तेरे घर के अंदर, तेरे रिश्तेदारों के अंदर, तेरी औलाद के अंदर जो हकों की पामाली हो रही है उसको तो बालाए ताक पर भर दे और कहे कि मैं तो उसका मानने वाला हूँ, मैं तो सूफी बन गया हूँ। मेरे भाइयों तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तेरे ऊपर तेरे नफ्स का भी हक है, कहीं ऐसा ना हो कि इतना तू इबादत में मशगूल हो जाए कि तू अपने हक को भी भूल जाए, तेरी बीबी के, तेरे रिश्तेदारों के और तेरी जात के भी हक के ऊपर। फसुम वना, सुनो नमाज भी पढ़ा करो, रोजे भी रखा करो, नमाज भी पढ़ा करो, सोया भी करो, और क्या इफ्तार भी किया करो, इफ्तार छोड़ भी दिया करो, लिहाजा इफ्तार भी करो रोजे भी रखो। ऐसा ना हो कि जब अल्लाह की मजलिस में बैठे हुए तो 10,000 बार अल्लाहु अकबर, 10,000 बार ये जुमले बोलना मेरे भाइयों, नहीं बल्कि अपने नफ्स को तकलीफ के अंदर मुलव्विस ना करो। यही तो चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित है मेरे भाइयों, इतना इबादत में मशगूल ना हो जाओ कि तुम नबी से दूर हो जाओ, और इतना भी इबादत को ना छोड़ दो कि तुम पता ही नहीं चले कि तुम नबी के मानने वाले हो कि नहीं मानने वाले हो। आइए मेरे भाइयों, एक शख्स जो है ये तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शौहर को तलकीन करी है कि तू अपनी बीबी के साथ अच्छे तरीके से रहे, लेकिन एक बीबी जो अपने शौहर के हकूक को अदा ना करे तो अल्लाह के रसूल ने बीवी को भी तलकीन फरमाई कि देख तू ये चाहती है कि तेरा शौहर तेरा पूरे हकूक की अदायगी करे तो तेरे ऊपर लाजिम ही है कि तू शौहर की मुकम्मल खिदमात को किया कर। रावी हदीस हजरत अबू सईद खुदरी बयान करते हैं, सुनन अबी दाऊद किताबुन निकाह हदीस नंबर 2459 फरमाया, जात इमरातुन इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नहनु इंदह फकालत या रसूलल्लाह इन ज़ौजी सफवान बिन अल मुअत्तल यज़रिबुनी इदा सल्लैतु व यफ़त्तिरुनी इदा सुमतु व ला युसल्ली सलातल फज्र हत्ता तत्लुअ शम्स व सफवानु इंदह। देखिए अगर कोई औरत किसी की बीवी किसी से शिकायत कर दे तो घरों के अंदर इतना खल फिशार हो जाता, अरे तूने अपने बाप से शिकायत करी है, अपने भाई से शिकायत करी है, या समाज के अंदर मेरी बात को लेकर आई है। एक औरत जो है ये अल्लाह के रसूल से अपने शोहर की यानी कि हाकिम वक्त से बादशाह से शिकायत कर रही है और अदालत के अंदर आई है, और आजकल क्या है कि शोहर अपनी बीवियों में तशद्दुद करें तो वो जायज है, अगर बीवी रिपोर्ट कर दे और ये कह दे कि हमारे घर के अंदर ये घरेलू हिंसा कर रहा है तो ये मामला इतना तूल कर देते हैं कि आज तो अब बीवी को साथ में रखना ही नहीं। भाइयों जरा अपने जमीन पर का मुहासबा करिए, अल्लाह के नबी के दौर के अंदर देखिए कि ये साहबी रसूल हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु क्या कहते हैं, जात इमरातुन इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नहनु इंदह, एक खातून राबी हदीस हजरत अबू सईद खुदरी कहते हैं एक खातून अल्लाह के नबी सल्लम के पास आती है और आने के बाद अल्लाह के नबी के पास आने के बाद व नहनु इंदह
जब ये खातून अल्लाह के नबी के पास आती है तो हम भी अल्लाह के नबी सल्लम के पास बैठे हुए थे, यानी अल्लाह के रसूल के पास मजलिस लगी हुई थी, हम भी सहाबा के दरमियान बैठे हुए थे। और ये खातून जब अल्लाह के नबी के पास आती है, फ़कालत या रसूल अल्लाह, कहने लगी अल्लाह के नबी सुनिए, इन ज़ौजी सफ़वान बिन अल मुअत्तल अज़्ज़कवान अस्सुलमी, कहती है कि मेरा शोहर हजरत सफ़वान बिन मुअत्तल ऐसा आदमी है, इदा सल्लैतु यज़रिबुनी इदा सल्लैतु, जब मैं नमाज पढ़ती हूं तो मेरा शोहर मुझे मारने लगता है, यानी हाकिम वक़्त से खलीफा मुस्लिमीन से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये शिकायत कर रही हैं, कह रही हैं अल्लाह के नबी जब मैं नमाज पढ़ती हूँ तो मेरा शौहर इतना जालिम आदमी है, मुझे मारने लगता है, और क्या वह युफ़त्तिरुनी, और जब मैं रोज़ा रखती हूँ इदा सुमत, जब मैं रोज़ा रखती हूँ तो मेरा शौहर ऐसा आदमी है मेरा रोज़ा तोड़वा देता है। और इसी पर इक्तफा नहीं किया खातून ने, मजीद के अंदर ऐब निकालने के साथ साथ कहने लगे, वला युसल्ली सलातल फज्र, अल्लाह के रसूल मेरा शोहर तो ऐसा है कि ये नमाज फजर की पढ़ता ही नहीं है, हत्ता तुलुए शम्स, यहां तक कि सूरज ना निकल आए, यानी नमाज तो ये पढ़ता है लेकिन जब बिल्कुल सूरज नमुदार हो जाता है, बिल्कुल सुबह हो जाती है, जबकि नमाज इसको फजर के वक्त पढ़नी चाहिए, ये नमाज पढ़ता ही नहीं है। वसफवानो इंदा, और हजरत सफवान बिन मुअत्तल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही बैठे हुए थे। मेरे भाइयों, अगर आपकी बीबी आपकी शिकायत करे नमाज नहीं पढ़ी थी फजर की तो क्या सकाएंगे आप, कहे बता मेरे रियाज को दुनिया के अंदर फाश कर रही है, मेरे राज को दुनिया के अंदर लेकर जा रही है। मेरे भाइयों, अक्सरियत ऐसी है इसी जमात के अंदर, ऐसी अक्सरियत है जिन्होंने फजर की नमाज नहीं पढ़ी है। मेरे भाइयों, अगर आपकी बीबी आपसे ये कह दे आपने नमाज नहीं पढ़ी है तो अपने चेहरे को किसको दिखाओगे आप। राबिया अबू सईद खुदरी कहते हैं कि उस औरत ने अपने शोहर की शिकायतों का पुल बांध दिया अल्लाह के रसूल के सामने, और अल्लाह के रसूल से कहने लगी कि ये मैं नमाज पढ़ती हूँ तो ये मारता है, मैं रोजे रखती हूँ तो ये रोजा तोड़वा देता है, और ये नमाज तो पढ़ता ही नहीं है लेकिन जब पढ़ता है, जब बिल्कुल सूरज निकल आता है, यानी कि ये कम से कम ऐसा शोहर था नमाज तो फजर की पढ़ता था। मेरे भाइयों, हम तो ऐसे शोहर हैं कि नमाज सिर्फ जुमे की जुमे दिन पढ़ते हैं। तो मेरे भाइयों, तसव्वुर कीजिए हमारी कितनी शिकायतें होनी चाहिए। राबिया हदीस हजरत अबू सईद खुदरी कहती हैं कि जब उस औरत ने अपने शोहर की शिकायत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दी तो फिर क्या होता है। राबिया हदीस हजरत अबू सईद खुदरी बयान करते हैं, सुना नबी दाऊद किताब उन निकाह हदीस में 2525, फसालहु अम्मा कालत فقال يا رسول الله اما قولها يضربني فانها تقرا بالسورتين وقد نهيتها واما فقال لو كانت سوره واحده لكفت الناس واما قولها يفطرني واما فانها تنطلق وانا رجل شاب فلا اصبر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ لا تصوم يومئذ لا تصوم امراه الا باذن زوجها واما قولها اني لا اصلي حتى تطلع الشمس فان اهل بيت قد عرف لنا ذاك نكاد نستيقظ حتى تطلع الشمس قال فاذا استيقظت فصلي। सुना नबी दाऊद की रिवायत। मेरे भाइयों, किससे कहानी नहीं है ये, मैंने आपके साथ इसको बोलते हैं हदीस वाला, इसको बोलते हैं अहलुल हदीस। नबी से मोहब्बत का दावा है तो हदीस पढ़ के बताओ, वरना नबी से मोहब्बत नहीं करते हो तो तुम कुछ भी कहो हम तो मानने वाले नहीं है कि तुम्हें अल्लाह के नबी की शफात मिलने वाली है कि नहीं मिलने वाली है। नबी से मोहब्बत है तो इसी तरीके से हदीस पढ़ो जैसा कि नबी मुकर्रम सल्लम के सहाबा कराम और सहाबे हदीस पढ़ा करते थे। राबी हदीस हजरत अबू सईद खुदरी कहते हैं कि फसअलहु अम्मा कौल, अल्लाह के नबी से जब उस औरत ने शिकायत करी तो अल्लाह के रसूल ने उस औरत से उस आदमी से सवाल किया, फसअलहु अम्मा कौल, अल्लाह के नबी कहने लगे ए सफवान बिन मुअत्तल मुझे ये बताइए तेरी बीवी कजा व कजा इस तरीके से तेरी शिकायत कर रही है
और ये कह रही है कि तू नमाज नहीं पढ़ता है, मैं तो नमाज पढ़ने पर मारता है, रोजे रखने पर मारता है, रोजा तोड़वा देता है, और तू फजर की नमाज को टाइम से वक्त से औकात पे नहीं अदा करता है। ए सफवान बता, क्या तेरी बीवी ने तुझसे, तेरी बीवी तेरे सामने तेरी शिकायत कर रही है, क्या ये बात सही है कि नहीं सही है? फकाल या रसूलुल्लाह, रावी हदीस हजरत सफवान बिन मुअत्तल कहती हैं, रावी हदीस हजरत अबू सईद खुदरी कहती हैं कि जब उस आदमी से अल्लाह के रसूल ने सवाल किया, फकाल या रसूलुल्लाह, हजरत सफवान बिन मुअत्तल कहने लगे, ये वही सहाबी है जो हजरत आयशा के ऊपर जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया था जब ये लश्कर के बाद में चला करते थे, ये वही सहाबी है। कहने लगे, अम्मा कौलुहा यज़रिबुनी, अल्लाह के रसूल सुनिए ये औरत जो कह रही है आपसे कि मैं इसे मारता हूं जब ये नमाज पढ़ती है, तो सुनिए अल्लाह के रसूल, फइन्नहा तक़रौ बिसूरतैनि वक़द नहैतुहा, अल्लाह के नबी मैं इसे इस वजह से मारता हूँ और इस वजह से इसे तंज करता हूँ और इस वजह से इसे तकलीफ देता हूँ क्योंकि मैंने इसे मना किया है। क्या मना किया है? फइन्नहा तक़रौ बिसूरतैन, ये नमाजों के अंदर दो दो सूरतें पढ़ती है और बड़ी बड़ी लंबी सूरतें पढ़ती चली जाती है, जबकि मैं घर पर थका मांदा आता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरे पास में बैठे, मेरी खिदमत को करे, मेरी बात को सुने, लेकिन ये करने के बजाय नमाज लंबी लंबी पढ़ने लगती है। वक़द नहैतुहा, अल्लाह के रसूल मैं तो इसे मना भी कर चुका हूँ कि देख नमाज जब तू पढ़ा कर तो मुख्तसर पढ़ लिया कर, दो दो सूरतें ना पढ़ा कर बल्कि एक ही सूरत पढ़ लिया कर। अल्लाह के रसूल ने कहा, फ़क़ाला लव काना सूरतन वाहिदा, अगर कोई शख्स जो है एक ही सूरत पढ़ ले, लकफत अन्नास, तो लोगों की नमाज तो काफी हो जाएगी, लिहाजा इस औरत को ये चाहिए जब ये नमाज को अदा करे और शौहर घर में मौजूद हो तो ये नमाज को मुख्तसर कर दे, ऐसा ना हो कि नमाज लंबी लंबी पढ़ने लगे और अपने शौहर को दिखाने लगे कि मैं बहुत ज्यादा संजीदा मिजाज हूँ, बहुत ज्यादा अल्लाह से डरने वाली हूँ, अल्लाह की इताअत करने वाली हूँ, रसूल की इताअत करने वाली हूँ, और तो और अल्लाह के बहुत ज्यादा नजदीकी हो, तकवे वाली उसे चाहिए कि जब शौहर घर में आ जाए तो नमाज को मुख्तसर कर दिया करे। रावी हदीस हजरत अबू सईद खुदरी मजीद कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उससे ये कहा कि लौ कानत लकफतिन नास, लौ काना सूरतन वाहिदा लकफतिन नास व अम्मा कौलुहा, अल्लाह के रसूल इसका कहना यह है कि मैं इसका रोजा तोड़ा देता हूं जब ये औरत रोजा रखती है और मैं इससे ये कहता हूं कि तो अपना रोजा को तोड़ दे, लिहाजा ये मुझ पर इल्जाम ला रही है, लिहाजा बात तो सही कह रही है, लेकिन इस औरत ने आपके सामने पूरी बात को पेश नहीं किया, बल्कि अल्लाह के रसूल बात तो ये है कि ये रोजा रखती है, फइन्नहा तंतलिकु फतसूमु, ये रोजा रखती है तो रखती ही चली जाती है, किसी भी दिन गैप नहीं करती है, नागा नहीं करती है, बल्कि हमेशा रोजा रखती रखती है, लिहाजा मैं क्या हूं, फतंतलिकु फतसूमु व अना रजुलुन शाबुन, अल्लाह के नबी मैं तो जवान आदमी हूँ, मुझसे इतना सब्र नहीं होता, फलासबर मुझसे इतना सब्र नहीं होता कि ये रोजे रखती ही चली जाती है, लिहाजा अल्लाह के नबी इस वजह से मैं इसके रोजों को तोड़वा देता हूँ। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजीद अपनी जबान से कहते हैं कि लोगो सुनो, फकाला यौम इदिन ला सलाता ला तसूम इमरातुन इल्ला बिइज़्नी ज़ौजिया, लिहाजा आज के बाद कोई भी औरत अपने शौहर के घर में जब उसका शौहर मौजूद हो तो उसकी इजाजत के बगैर रोजा ना रखे, बल्कि रोजे की इजाजत वो अपने शौहर से ले तब रखे। मैंने मतलब कि दूसरी शिकायत जो उसने करी है, दूसरी शिकायत पर अल्लाह के रसूल ने उस औरत को डांटा कि नहीं, तुझे रोजा नहीं रखना है बल्कि अपने शौहर से इजाजत लेकर ही रखना है। और लास्ट वाली शिकायत जो बड़ी हार्ड है मेरे भाइयों, हम तो नमाज पढ़ते ही नहीं है, नबी के मानने वाले, रसूल के मानने वाले, और यहाँ तो नमाजों के तो छोड़ो, जब शिकायतें घर से बाहर निकलती हैं तो ऐसे ऐसे अलकाब बाहर निकलते मेरे भाइयों, जो अपनी बीवी के साथ में आपने 10 साल 5 साल कभी अपनी जबान नहीं खोली होती है, और जब घर से बाहर मियां बीवी के मसले निकलते हैं तो मेरे भाइयों ऐसे ऐसे इल्जाम लगाए जाते हैं, लगता है कि दुनिया के अंदर अगर अबू जहल भी उस वक्त मौजूद होता वो भी शर्मा जाता है कि हमने भी नबी पर ऐसे इल्जाम नहीं लगाए थे कि आज ये शख्स जो अपनी बीवी के राज को फाश कर रहा है, ये औरत जो अपने शोहर के राजों को फाश कर रही है, लिहाजा वो भी शर्मा जाते मेरे भाइयों, तसव्वुर कीजिए। रावी हदीस हजरत अबू सईद खुदरी कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उससे ये कहा
कि देख तुझे रोजा उस वक्त रखना है जब तेरा शोहर तुझे इजाजत दे दे। वो अम्मा कौलुहा, और इसका ये कहना, फइन्नीला उसल्ली हत्ता तत्लुअ अश्शम्स, अल्लाह के नबी इसका ये कहना है कि मैं उस वक्त नमाज पढ़ता हूं कि जब सूरज निकल आता है। आजकल तो मस्जिदों में भी नमाजें ऐसी ही होती हैं मेरे भाई, उनको सूरज निकलने वाला होता तब नमाजें अदा करते हैं। तो अब ये हदीस ये कह रहे हैं इन्नी उसल्ली हत्ता तत्लुअ अश्शम्स, और ये मुझ पर ये कह रही है और शिकायत आपसे ये कर रही है कि मैं नमाज़े फजर उस वक्त पढ़ता हूँ जब बिल्कुल सूरज निकल आता है। तो सुनिए अल्लाह के रसूल, फइन्ना अहलु बैतिन कद उरिफ लना ज़ाक, अल्लाह के रसूल आपको तो पता है कि हम ऐसे घराने से ताल्लुक़ रखते हैं जो लोग दिन में जल्दी नहीं उठ पाते, सुबह जल्दी नहीं उठ पाते, हमारे कारोबार बड़े लंबे लंबे कारोबार है, लिहाजा हम रात में बड़ी देर तक मुशक्कत करते रहते हैं और फजर के वक़्त में नहीं उठ पाते। मेरे भाइयों, पहली चीज़ यहाँ पर ये समझिए कि नमाज फजर को ताखिर से पढ़ना मतलब ये है निफाक की अलामत है, लेकिन ये सहाबी की बनती है, मतलब ये है कि ये सहाबी मुनाफिक नहीं है बल्कि ये उनके कुछ वजह से, किसी वजह से अल्लाह के रसूल ने उनको रुख्सत दी थी। तो सहाबी कहते हैं कि ये जो कह रही है अल्लाह के रसूल सल्लम कि मैं नमाज को ताखीर से पढ़ता हूं, तो सुनिए, फइन्ना अहलु बैतिन कद उरिफ लना ज़ाक ला नकादु नस्तयकिज़ु हत्ता तत्लुअ अश्शम्स, अल्लाह के रसूल आपको तो पता है और इसी वजह से आपने लश्कर के पीछे मुझे लगाया है कि जब लश्कर सारा उठकर चला जाए तो लश्कर का जो सामान रह जाता है तो मुझे उस पर आपने तश्कील दिया था, लिहाजा मैं उसको उठा था कर लाता था। तो अल्लाह के रसूल सुनिए, मैं ऐसे घराने से ताल्लुक रखता हूँ या उस पर अजान की आवाज़ नहीं पहुँचती है या और कोई वजह है जिसकी वजह से मैं फजर में औकात से टाइम से वक्त पर नहीं बेदार हो पाता हूँ, फइन्नी ला उसल्ली, अल्लाह के रसूल फरमाने लगे अगर तू ऐसी बात कह रहा तो सुन, फइदा इस्तैकज़्तु फसल्ली, जब तू बेदार हो जाए कर तभी नमाज पढ़ लिया कर। ऐसा नहीं है कि आप नहीं उठ पा रहे तो नमाज नहीं पढ़ना, अक्सरियत क्या है नमाज नहीं, मौलवी साहब उठ ही नहीं पा रहे हैं। मेरे भाइयों, कयामत के दिन क्या जवाब दोगे अल्लाह रब्बुल आलमीन को कि आज तो तुम्हारे पास एक नहीं दो नहीं कई कई मोबाइल घरों के अंदर होते हैं और आप रात के एक एक दो दो बजे तक जागते रहते हो और फिर सुबह पर ये इल्जाम लगाते हो कि उठ नहीं पाते। मेरे भाइयों, तसव्वुर कीजिए, ये बात अलग है कि आपके गांव में अजान की आवाज नहीं पहुंच रही है, यह बात अलग है कि आपके पास मोबाइल नहीं है, लिहाजा अब नहीं है तो कोई बात नहीं है, जब है तो मेरे भाइयों अगर आप चाहते नमाज की अदायगी करना चाहते तो अपने मोबाइल के अंदर टोन लगा के सोते, अलार्म लगा के सोते, या ये चाहते कि आप फजर की औकात में उठ जाए। यहां तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि देखो जिस वक्त अगर आपकी नींद चौंक रही है, जिस वक्त आप बेदार हो रहे हैं, लिहाजा उसी वक्त को नमाज को अदा कर लेना चाहिए। तो ये खातून जो थी अल्लाह के रसूल की अपने शोहर के ऊपर इल्ज़ाम लगाए, अल्लाह के रसूल ने दोनों तरीके से इंसाफ किया, लिहाजा जब मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े हों तो शोहर के दरमियान ऐसा ना हो कि शोहर के मुताबिक फैसला हो या बीवी के मुताबिक फैसला हो, बल्कि फैसला करने वाले को चाहिए कि वो इंसाफ से फैसला करे। लिहाजा मजीद इंशाल्लाह अगले जुमे बयान करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रब्बुल आलमीन हम सबको अपने अपने हकूक को अदा करने वाला बना दे, परवरदिगार शोहरों को अपनी बीवियों को अदा करने वाला बना दे और बीवियों को भी अपने शोहरों को अदा करने वाला बना दे, परवरदिगार हम सबको नमाज को औकात से अदा करने वाला बना दे, खास तौर से नमाज फजर की अदायगी करने वाला बना दे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम।